अगर अल्लाह ने आपके दिल में कोई ख्वाहिश डाल दी है जो आप कोशिश के बगैर भी नहीं भुला पा रहे, तो समझ जाए अल्लाह ने वो आपके लिए लिख दिया है। और अगर वो मिलने में देर हो रही है तो वजह ये है कि अल्लाह को आपको मांगना पसंद आ गया है। इसलिए उम्मीद का दामन नहीं छोड़े, मांगे और मांगते रहे। आपको वो सब कुछ मिलेगा और ज़रूर मिलेगा, क्योंकि अल्लाह है ना, वो सुन भी रहा है, वो देख भी रहा है। बस मांगना मत छोड़ना।